हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुंत नरसिमा क्रिएशंस पेजन। तो फ्रेंड्स आज वीडियो रे मु आपन को पाणीपागर ताजा अपडेट देवा जाउची जाकि आपण माने समस्ते जानि रखिबा निहाती दरकार। तो फ्रेंड्स एबे पाणीपाग नै आउ किछि बड़ खबर फेरिला मौसमी चोइला शीत राज्य रे कुहुडी सांग को हल्का शीत अनुभव यहाकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं फिर ता पूर्व ए वीडियो गोटे लाइक करंतु एवं जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनतु जहा द्वारा कि आपण माने जानिबा सहित अन्य माने मध्ये जानि परिबे। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तो फ्रेंड्स सारा राज्य विदाय नहीं मौसुमी चलित वर्ष एजाए 11टी लघुचाप होता बेले दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु समय मध्य 1% कम वर्षा होईछि। सेपटे कंधमाल रे पाद थापिलानी शीत लानिना प्रभाव थिबारु चलित वर्ष अधिक शीत हो बोली आकलन करिसंती पाणीपाग विशेषज्ञ। ओडिशा फेरिला मौसुमी जून द्वितीय सप्ताह रे ओडिशा छुईथिबा बेले 26 तारिख रे ओडिशा विदाय नैतिला। ए वर्ष राज्य रे मोट 11टी लघुचाप होईछि। जून 1 रु सेप्टेम्बर 30 मध्य 8टी केवल अक्टोबर रे होईछि 3टी लघुचाप। तेबे जून 1 रु सेप्टेम्बर 30 मध्य राज्य में 1131.8 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर जहाँ हारारी ठारू 1% कम। मालकानगिरी और झारसुगुड़ा रे वर्षार परिमाण सर्वाधिक थिला। बालेश्वर जाजपुर पुरी खोर्धा और जाजपुर रे न्योटा वर्षा होईछि। मौसम फेरुथिबा बेले राज्य शीत चोइलाणी। 2 दिन हेबो फुलबाणी सहर समेत जिलार दारिंगबाड़ी बेलघर राइकिया जी उदयगिरी आदि अंचल रे कुहुडी सांग को हल्का ठंडा अनुभूत होईछि। गतकाली फुलबाणी रे तापमात्रा 18 डिग्री सेल्सियस थिबा बेले आज 15 डिग्री सेल्सियस को खसी आसीछि। लानिना प्रभाव रे शीतर प्रकोप ए वर्ष अधिक रहिबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन करिसंती। आसंता 4 दिन पर्यंत राज्य पाग मुख्यतः सुखिला रहिबो। 1 तारिख रे उत्तर ओडिशार केतोटी जिले में घड़घड़ी सह वर्षा हेबार संभावना रही। तो फ्रेंड्स एथिला वर्तमान समयर पाणीपागर डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जहाँकि आपण माने समस्ते जानि रखिबा निहाती दरकार थिला। तेबे वीडियो को लाइक करबा सहित अलग सांग साथी मानको शेयर करनतु जाफल कि आपण जानिबा सहित अन्य माने मध्ये जानि परिबे। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।